बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो गाइज़ आज हम बना रहे हैं चने वाले चावल, जिसमें मैंने एक पाव चने पहले से भिगो के इसको अच्छी तरह बॉयल कर लिए। चावलों को भी मैंने 1 से 1.5 घंटा पहले भिगो लिया। तकरीबन 1 घंटा तो भिगोने चाहिए, चावल अच्छे बनते हैं। तो चलिए फिर गाइज़ बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने एक कढ़ाई ली है, अब इसके अंदर ऑयल डालेंगे। एक कप के बराबर ऑयल डालेंगे। एक अदद मैंने प्याज लिया है, इसको बारीक चॉप कर लिए। और घी गर्म हो गया, अब प्याज डालेंगे। इसको हम फ्राई कर लेंगे प्याज को। ये बहुत ही मज़ेदार और हमारा बेहतरीन पुलाव बनके तैयार होगा। आप इसको अच्छी से फ्राई कर लेंगे, तकरीबन 2 से 3 मिनट इसको हम फ्राई करेंगे। गैस प्याज को हमने थोड़ा सा फ्राई किया है, अब इसके अंदर थोड़ा सा हम चिकन भी डालेंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा हमारे चने के पुलाव का। और इसको भी हम तकरीबन 2 से 3 मिनट फ्राई करेंगे। तो गैस हरी मिर्चें और 5 से 6 टमाटर मैंने लिए हैं दरमियाने साइज़ के। इसको हमने चॉपर में इसका पेस्ट बना लिया है। चिकन हमारा फ्राई हो चुका है, अब इसके अंदर हम डालेंगे टमाटर जो कि हमने पीस लिए है, और हरी मिर्चें और टमाटर हमने दोनों पीस लिए हैं। अब इसके अंदर ऐड करेंगे और अच्छे से इसकी बुनाई करेंगे। 2 से 3 मिनट हम इसकी बुनाई करेंगे। तो देखिए गाइस माशाल्लाह से कितना खूबसूरत इसका कलर लग रहा है। अब इसके अंदर डालेंगे खड़े मसाले। ये थोड़े से हमने खड़े मसाले डाले हैं और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मसाले को भी हमने भून लिया। अब इसके अंदर डालेंगे बिरयानी मसाला 2 टेबल स्पून, हाफ़ टेबल स्पून सुरख मिर्च, हाफ़ टेबल स्पून डालेंगे नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। गाइस अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब इसके अंदर डालेंगे भुने हुए चने, उबले हुए चने। ये सफ़ेद चने हमने पहले बॉयल करके रख लिए थे ताकि वीडियो हमारी ज़्यादा ना बने। अब अच्छे से इसको हम मिक्स करके इसकी बुनाई कर लेंगे थोड़ी सी। 2 से 3 मिनट हमने इसकी चने की बुनाई की है। अब इसके अंदर हम डालेंगे पानी 3 गिलास। 2 गिलास हमारे चावलों के और 3 गिलास हम पानी के डालेंगे। तो गाइस 2 से 3 मिनट हम इसको पानी को पकने देंगे ताकि पानी अच्छी तरह पक जाए। तो गाइस अगर आप घर के खाना चाहते हैं तो मेरे लिंक में मेरा नंबर ऐड है, आप वहाँ पे जाके मेरे नंबर सेलेक्ट करके तो मुझे कॉल कर सकते हैं अगर आपको घर का ताज़ा खाना चाहिए। तो पानी को बॉयल आ गया तो अब इसके अंदर हम चावल डालेंगे। आप भी अब इसके अंदर हम चावल डाल देंगे। तो गाइस चावल हमने इसके अंदर डाल दिए हैं, इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। नमक थोड़ा कम लग रहा है, हमने नमक चेक किया है। अब इसके अंदर आधी चम्मच और डाल देंगे हम नमक की, और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। टिकटॉक के बायो में मेरा नंबर है, मैंने दिया हुआ है। घर का खाना खाना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे नंबर पे रब्ता कर सकते हैं। अब इसको हम 5-7 मिनट ढक के पकाएंगे। और तकरीबन 7 से 8 मिनट हमने इसको तेज़ आंच पे पकाया। अब इसको हम दम लगाएंगे। थोड़ा सा फूड कलर डाल देंगे बेहतरीन कलर के लिए। ये बिल्कुल ज़बरदस्त हमारे चना पुलाव बनके तैयार होंगे, चिकन चना पुलाव। अब इसको हम 15 मिनट दम पे रखेंगे ताकि चावल हमारे अच्छी तरह पक जाए। बिल्कुल हल्की आंच पे इसको हम दम लगाएंगे। बस तकरीबन 15 मिनट हमने इसको दम पे रखा था। अब इसका दम खोलेंगे तो माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्ती खुशबू आना शुरू हो गई है। माशाल्लाह ये देखें ज़बरदस्त हमारे चावल चिकन चना पुलाव हमारे बनके तैयार हो चुके हैं। तो गैस चलो मैं इसकी आपको फाइनल लुक चेक करवाती हूँ। सबसे पहले मैंने एक प्लेट ली है। अब इसके अंदर हम चावल डिश आउट करेंगे। तो चिकन चना पुलाव हमारा बनके तैयार हो चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त और बेहतरीन खुशबू के साथ। तो गाइस माशाल्लाह से इसकी फ़ाइनल लुक चेक करें। तो कैसी लगी आपको मेरी आज की रेसिपी?
अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।